हेलो एवरीवन, वेलकम टू क्रिस्टल आईक्यू नॉलेज। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास 12 पॉलिटिक्स इन इंडिया सिंस इंडिपेंडेंस का चैप्टर 5 चैलेंजेस टू एंड रिस्टोरेशन ऑफ द कांग्रेस सिस्टम। ठीक है, तो ये पार्ट 2 है। तो इससे पहले वाले पार्ट में हमने सारी चीजें समझी थी। ठीक है, पॉलिटिकल सक्सेशन कि नेहरू जी के बाद में जो है इंदिरा गांधी बनी थी, सॉरी शास्त्री जी बने थे, लाल बहादुर शास्त्री, है ना। तो ये जो है 2 साल ही रहे, फिर इसके बाद में जो है 1965 की वॉर थी ना, तो उसी को शांति के लिए ये जो है उज़्बेकिस्तान में जो वहाँ पर गए थे ताशकंद में, तो इनकी डेथ हो गई थी। फिर उसके बाद में जो है मोरारजी जी देसाई और इंदिरा गांधी जी के बीच में कॉम्पिटिशन हुआ कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर, तो इसमें इंदिरा गांधी जी जीत गई थी। ठीक है, तो इंदिरा गांधी जो है फिर प्राइम मिनिस्टर बन गई थी। ओके, तो 4th जनरल इलेक्शन हुआ 1967 में, तो फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था जिसपे कांग्रेस को जो है सबसे कम वोट्स मिली थी। और स्टेट गवर्नमेंट जो थी 9 स्टेट में जो है अलग-अलग दूसरी जो है कोalition ने रूल किया था। ठीक है, कोalition पार्टीज़ में जो आ गई थी, ये देखो, ये अलग-अलग स्टेट्स हैं, यहाँ पर जो है दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ का रूल हो गया था। ठीक है, अब कांग्रेस जो सबसे ज़्यादा थी ना, तो वो कम हो गया था। तो कोalition पॉलिटिक्स देखने को मिली थी स्टेट लेवल पे। लोकसभा में तो इनको फिर भी मेजॉरिटी मिल गई थी, पर कई सारे स्टेट जो थे 9 स्टेट थे, उसमें जो है इनकी जो है नहीं चल पाई थी। ओके, मतलब ये लोग जो है हार गए थे। और ठीक है, फिर डिफेक्शन का भी चीज़ें हमने समझी कि किस तरीके से आया राम गया राम बोला जाता है। जो पॉलिटिकल पार्टीज़ को एमपी हो गए, चाहे एमएलए हो गए, तो वो बार-बार छोड़ कर के जाते हैं ना, खरीदे बेचे जाते हैं, तो इसी को आया राम गया राम और डिफेक्शन कहते हैं। और इस डिफेक्शन को कम करने के लिए, इसको जो है रोकने के लिए जो है 52nd संविधान में जो है संशोधन किया गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था। ठीक है, 1985 में राजीव गांधी के टाइम पर जो है इसको चेंज किया गया। ओके, 10th शेड्यूल ऐड किया गया, एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया। ठीक है, ताकि ये जो आया राम गया राम जो कि दल-बदल जो है पॉलिटिक्स, ये सब को जो है कम किया जा सके। ठीक है? अब देखना था हमें स्प्लिट इन द कांग्रेस। ठीक है, तो हमने देखा 1967 के इलेक्शन में कांग्रेस जो है इनको पावर सेंट्रल लेवल पे तो मिल गई थी, पर इनकी मेजॉरिटी कम हो गई थी और ये हार गए थे कई सारे स्टेट्स में। मोर इम्पोर्टेंटली जो रिजल्ट देखने को मिला था, इससे समझ में आ गया था कि कांग्रेस जो है डिफीट हो गई है इलेक्शंस में, है ना। मतलब डिफीट हो सकती है सेंट्रल लेवल के भी इलेक्शन में, क्योंकि स्टेट्स में ये हार चुकी थी। ठीक है, पर इनका कोई सब्स्टिट्यूट भी नहीं था। तो ज्यादातर जो नॉन कांग्रेस कोalition गवर्नमेंट थी स्टेट लेवल पे, वो इतना सर्वाइव नहीं कर पाई थी। ठीक है, मतलब कि अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने क्या किया था, गठबंधन कर लिया था कांग्रेस के अगेंस्ट, है ना। तो ये उतना सर्वाइव नहीं कर पाए थे, क्योंकि इनकी जो है आइडियोलॉजी अलग है। ठीक है, चीजें अलग थी, इनकी मेजोरिटी हार गए थे ये लोग। और ठीक है, आइदर न्यू कॉम्बिनेशन बना और फिर या फिर प्रेसिडेंट रूल लग गया वहां पर। प्रेसिडेंट रूल जो है 3 तरीके की इमरजेंसी होती है। आर्टिकल 352 के तहत जो है नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है। ओके, 356 के तहत जो है स्टेट इमरजेंसी, जिसको प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं। ओके, और कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी भी कहते हैं। आर्टिकल 360 के तहत जो है फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जाती है। तो ये वाला आर्टिकल सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, आर्टिकल 356। ठीक है, तो प्रेसिडेंट रूल लग जाता था बार बार स्टेट में, तो उतना सर्वाइव नहीं कर पाई थी, क्योंकि कांग्रेस के अगेंस्ट में उतनी नेशनल लेवल की कोई पार्टी थी नहीं उस टाइम पर। ठीक है, तो यहाँ पर देखो के कामराज के बारे में दिया हुआ है। फ्रीडम फाइटर थे ये, कांग्रेस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, चीफ मिनिस्टर थे तमिलनाडु के। ओके, मद्रास कहते थे पहले तमिलनाडु को। इनको जो है सफर एजुकेशनल डिप्राइवेशन, मतलब इनको उतना एजुकेशन जो है अपॉर्चुनिटी वगैरह नहीं मिली थी। तो इनको जो है अफोर्ड किया था उन्होंने कि एजुकेशन सभी लोगों को मिले अच्छे से, है ना, मद्रास प्रोविंस में। इन्होंने इंट्रोड्यूस की थी मिड डे मील स्कीम। मिड डे मील स्कीम बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है, जिसमें गवर्नमेंट स्कूल में बच्चों को खाना प्रोवाइड किया जाता है ना। तो स्कूल चिल्ड्रन के लिए इन्होंने मिड डे मील स्कीम 1963 में जो है इन्होंने प्रपोज किया था कि ऑल सीनियर जो कांग्रेसमैन थे वो रिजाइन कर देनी चाहिए ऑफिस में। आज के टाइम पर भी देखो ना, सारे के सारे जो पार्लियामेंटेरियन है ज्यादातर आपको ओल्ड मिलेंगे। ठीक है, मतलब ये लोग अपनी गद्दी छोड़ने तैयार नहीं है। 60 65 70 80 साल के ये लोग बैठे रहते हैं। ठीक है, नेता बने। ओके, तो यंग लोगों को जो है चांस ही नहीं मिलता है, और वुमेन्स को भी चांस नहीं देते हैं ये लोग, है ना। तो के कामराज का ये प्लान निकल के आया था। इन्होंने बोला था जो भी सीनियर लोग हैं ना, ठीक है, तो उनको छोड़ देना चाहिए, रिजाइन कर देना चाहिए ऑफिस से, और जो नए लोग हैं, जो यंग वर्कर्स हैं ना पार्टी के, उनको काम देना चाहिए। ठीक है, वो लोग आए सामने। तो इनका जो प्रपोजल बहुत ही फेमस है, कामराज प्लान के नाम से जाना जाता है, जिसमें ये यंग लोगों को प्रमोट करते हैं पॉलिटिक्स में। ओके, तो इंदिरा एंड द सिंडिकेट।
तो रियल चैलेंज जो था इंदिरा गांधी के सामने जो है अपोजिशन से नहीं था, बट कि उनके अंदर जो पॉलिटिकल पार्टी में उनके अंदर ही जो था वो चैलेंज था, ठीक है। विद इन हर ओन पार्टी, बाहर से उतना प्रॉब्लम नहीं थी, पर अंदर ही पॉलिटिक के जो उनकी पॉलिटिकल पार्टी के उनको डील करना था सिंडिकेट से, ठीक है। सिंडिकेट एक ग्रुप था, पावरफुल ग्रुप था और इन्फ्लुएंशियल लीडर्स थे फ्रॉम विद इन द कांग्रेस। ओके, मतलब कांग्रेस के ही जो है कुछ लीडर्स आ गए थे, अपोज में हो गए थे इंदिरा गांधी के, और उन्होंने एक पावरफुल ग्रुप बना लिया था जिसको सिंडिकेट कह रहे थे। सिंडिकेट जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था इंस्टॉलेशन ऑफ इंदिरा गांधी एज अ प्राइम मिनिस्टर। तो सिंडिकेट की वजह से ही जो है, मतलब उनके सपोर्ट के थ्रू ही जो है इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर भी बनी थी, ठीक है। वो जो इलेक्शन थे तो ये लीडर बनी थी। ओके, तो सपोर्ट तो चाहिए पड़ेगा ना पार्टी का, तभी बनी थी। तो ये लीडर्स जो थे एक्सपेक्ट कर रहे थे इंदिरा गांधी को कि वो फॉलो करें उनकी एडवाइस। लोग चाहते थे, ये लीडर्स जो सिंडिकेट के थे, ये चाहते थे कि इंदिरा गांधी इनकी एडवाइस फॉलो करें, ठीक है, इनके हिसाब से चले। तो ये लीडर्स से एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये एक्सपेक्ट कर रहे थे इंदिरा गांधी से कि वो उनकी बात माने, ठीक है। पर इंदिरा गांधी जो है अच्छी खासी फिर लीडर बन गई थी, उनकी अच्छी खासी पोजीशन भी हो गई थी गवर्नमेंट में। ओके, तो वो अपने खुद से जो एडवाइजर चूज कर रही थी, मतलब ये पार्टी के बाहर से भी अपनी चीज मतलब लोगों को जो है चूज कर रही थी, ठीक है। अच्छी खासी पॉलिटिक्स में पकड़ हो गई थी, भाई प्राइम मिनिस्टर वही थी देश की, ऐसा कुछ थोड़ी ना था, ठीक है। तो इन्होंने अपने हिसाब से चीजें लेकर के चली स्लोली एंड केयरफुली, फिर ना इन्होंने साइडलाइन कर दिया था सिंडिकेट को। मतलब कि जो सीनियर लीडर थे ना पॉलिटिकल पार्टी के, जो सोच रहे थे कि हमारे हिसाब से चलेंगी ये, तो उन्होंने इनको साइडलाइन कर दिया इन लीडर्स को। तो इनको ये बात चुभ गई है लीडर्स को, ठीक है। तो इंदिरा गांधी को ना दो चैलेंजेस फेस करने पड़े। उनको ना खुद से इंडिपेंडेंस लेनी पड़ी सिंडिकेट से, है ना, कि वो लीडर थी पर लोग चाहते थे कि इनको पपेट की तरह रखे, है ना। तो ये इंडिपेंडेंटली इनको जो है अपना चीजें इंडिपेंडेंट करनी पड़ी अपनी सिंडिकेट से, और इनको काम करना पड़ा ताकि ये दोबारा से रीगेन कर ले ग्राउंड दैट कांग्रेस हैड लॉस्ट। जो जो कांग्रेस जो है अपनी पोजीशन हार गई थी 1967 के इलेक्शन में, कई सारे स्टेट में जो है उनकी सीट्स चली गई थी, तो वो दोबारा से इलेक्शन में अपनी पकड़ बना सके, है ना, लोगों को भरोसा दिला सकें कि ये सब काम करेंगे। तो इंदिरा गांधी ने अडॉप्ट किया वेरी बोल्ड स्ट्रेटजी। इंदिरा गांधी जो है इन्होंने अच्छी खासी स्ट्रेटजी अडॉप्ट की। इन्होंने कन्वर्ट कर दिया सिंपल पावर स्ट्रगल इनटू आइडियोलॉजिकल स्ट्रगल, ठीक है। तो इन्होंने पावर स्ट्रगल बस नहीं, इन्होंने आइडियोलॉजी, लोगों की मानसिकता, वो सबको भी टारगेट किया, ठीक है। तो इन्होंने लॉन्च किया सीरीज ऑफ इनिशिएटिव, कई सारे इन्होंने इनिशिएटिव लॉन्च किए। इन्होंने गवर्नमेंट पॉलिसी को लेफ्ट ओरिएंटेशन, हमने आपको बताया था लेफ्ट और राइट, ठीक है। तो लेफ्टिस्ट और राइटिस्ट पॉलिसी जो होती है, सॉरी, जो आइडियोलॉजी होती है ना, तो लेफ्ट वाले जो होते हैं वो इक्वालिटी के लिए काम करते हैं, गरीब लोगों के लिए काम करते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट के कंट्रोल में होती हैं चीजें। और जो राइट वाले होते हैं थोड़ा मार्केट फ्री की तरफ काम करते हैं, ठीक है। तो इनको जो है कांग्रेस वर्किंग कमेटी जो इन्होंने इनकी जो कांग्रेस वर्टी सॉरी, मतलब इन्होंने कांग्रेस जो वर्किंग कमेटी थी, इन्होंने 10 पॉइंट का एक प्लान बनाया 1967 में। प्रोग्राम क्या-क्या था? सोशल कंट्रोल ऑफ बैंक्स, मतलब क्या कि अब सोशल कंट्रोल होगा, बैंक का नेशनलाइजेशन भी किया था इंदिरा गांधी ने, ठीक है। नेशनलाइजेशन ऑफ जनरल इंश्योरेंस, इंश्योरेंस वगैरह भी होना चाहिए, और सीलिंग ऑन अर्बन प्रॉपर्टी, कि मतलब इतनी लिमिट तक ही आप प्रॉपर्टी रख सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। ओके, इनकम वगैरह और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड ग्रेन्स, पीडीएस, है ना, कि लोग गरीब लोगों को खाना वगैरह बाँटना, और लैंड रिफॉर्म करना, ज़मींदारी चला करता था बहुत ज़्यादा। ओके, तो ज़मींदारी वगैरह को कम करना और लैंड रिफॉर्म करना, है ना। एंड प्रोविज़न ऑफ हाउसेस देना लोगों को, गरीब लोगों के लिए घर का काम किया, ठीक है। मतलब पूरी इनकी जो पॉलिसीज़ थी ना, सोशल जो गरीब तबका था उनको टारगेट कर रही थी। ओके। कि उनके लिए काम करो तो जो लार्ज सेक्शन है सोसाइटी का उससे वोट मिलेगा, ठीक है। व्हाइल सिंडिकेट लीडर जो थे अप्रूव तो कर रहे थे लेफ्ट विंग प्रोग्राम को, पर जो है ना सीरियस रिजर्वेशन, मतलब कि वो अप्रूव तो कर रहे थे इन सब चीज़ों को, पर उनके दिमाग में कुछ ना कुछ जो है खटक रहा था, ठीक है? चीज़ें जो है वो सस्पिशियस थे, मतलब चीज़ों को उतना पसंद नहीं कर रहे थे। तो कांग्रेस का सिंडिकेट ये समझ लेते हैं हम। सिंडिकेट जो था इन्फॉर्मल नेम था, जो ग्रुप है ना कांग्रेस का, उसमें से एक ग्रुप निकला था लीडर्स का, जो कि कंट्रोल करते थे पार्टी की ऑर्गेनाइजेशन को। इसको लेड कौन कर रहा था? के कामराज, जो बोले थे ना अभी उनके बारे में पढ़ा था हमने, जो कि यंग लोगों को आगे आने दो, है ना? फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे ये तमिलनाडु के, और देन प्रेसिडेंट, पहले प्रेसिडेंट भी रह चुके थे कांग्रेस पार्टी के। इनको ना पावरफुल स्टेट मतलब कि सिंडिकेट में कई सारे पावरफुल स्टेट के लीडर्स भी थे, जैसे कि एस के पटेल बॉम्बे सिटी के थे। बॉम्बे को बाद में मुंबई कर दिया गया। एस
निजालिंगप्पा जो मैसूर के थे, कर्नाटका के, एंड संजीवा रेड्डी आंध्र प्रदेश के, अतुल्य घोष वेस्ट बंगाल के, बोथ लाल बहादुर शास्त्री एंड इंदिरा गांधी जो थे बाद में, तो इनकी पोजीशन को सपोर्ट इन्हीं से मिला था, ठीक है? जो ये इम्पोर्टेंट लीडर्स थे ना, तो सिंडिकेट के जो इम्पोर्टेंट लीडर्स थे, इन्हीं से ही सपोर्ट मिला था। ये जो ग्रुप था, ये ना मतलब कि इनकी इनका बोलचाल जो मतलब इनका हक था बोलने का, मतलब ऐसा समझ सकते हो आप। इंदिरा गांधी के फर्स्ट कैबिनेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो थे, उसमें भी इनका जो है इन्होंने अपना जो डिसीजन वगैरह दिया था, और पॉलिसी फॉर्मुलेशन में और इम्प्लीमेंटेशन में भी। कांग्रेस के स्प्लिट के बाद में जो लीडर्स थे ना सिंडिकेट के, कुछ जो है कांग्रेस में ही रहे। ओके, तो इंदिरा गांधी की जो कांग्रेस थी आर, तो इन्होंने जो है अच्छी खासी जो मतलब कि इंदिरा गांधी के अंदर जो है कांग्रेस को दोबारा से पॉपुलैरिटी मिली थी, ठीक है? इन्होंने क्योंकि बड़े बड़े डिसीजन लिए थे देश के लिए, और बाकी जो पावरफुल जो आदमी लोग थे ना, मैन थे जो इंडियन पॉलिटिक्स के, उनकी पोजीशन जो है खत्म हो गई थी आफ्टर 1971 में। इनके जो है सपोर्ट वगैरह चला गया था इनका, ठीक है? तो ये जो थे सॉरी, निजल निजालिंगप्पा, तो ये जो सीनियर कांग्रेस लीडर थे, ये मेंबर भी थे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे, लोकसभा के चीफ मिनिस्टर थे, देन मैसूर जो कर्नाटका। ओके, और इनको जो है मेकर ऑफ मॉडर्न कर्नाटका भी बोला जाता है। प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के 1968 से 71 तक। ओके, कर्पूरी ठाकुर जो थे, इनको जो है अभी वो भी मिला है, ठीक है? भारत रत्न दिया गया है। तो चीफ मिनिस्टर थे ये बिहार के 1970 से लेकर के 1971 तक। फिर से ये चीफ मिनिस्टर है, फ्रीडम फाइटर भी थे, सोशलिस्ट लीडर थे, एक्टिव थे लेबर एंड पीजेंट मूवमेंट में। इनका जो मतलब ये फॉलोअर थे लोहिया जी के, और पार्टिसिपेट किया था इन्होंने मूवमेंट, जो कि जेपी नारायण थे, उन्होंने मूवमेंट चलाया था ना। इनको जो है डिसीजन के लिए जाना जाता है, जो इन्होंने रिजर्वेशन लिया था बैकवर्ड क्लासेस के लिए। रिजर्वेशन बहुत ही मतलब खतरनाक टूल है लोगों को गुमराह करने का, और लोगों को जो है वोट बैंक पॉलिटिक्स की तरह भी कहा जाता है इसको, ठीक है? चीफ मिनिस्टरशिप के टाइम पर इन्होंने रिजर्वेशन दिया था। स्ट्रॉन्ग अपोनेंट थे यूज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज के खिलाफ बोला करते थे, ठीक है? मतलब इंग्लिश लैंग्वेज को यूज मत करो, ये सब। ओके, अब बेबी गिरी को भी देख लेते हैं। पहले हम ये जो बेबी गिरी जी, ये भी थे, प्रेसिडेंट थे इंडिया के फ्रॉम 1969 से लेकर के 1974 तक। कांग्रेस वर्कर भी थे, एंड वर्कर इनको ना वर्कर्स के लिए बहुत जाना जाता है कि इन्होंने वर्कर्स के लिए बहुत काम किया है, ठीक है? तो लेबर लीडर भी थे ये। आंध्र प्रदेश में इंडियन हाई कमिश्नर थे, सेलोन में। श्रीलंका को पहले सेलोन कहा जाता था। लेबर मिनिस्टर भी थे यूनियन कैबिनेट में। गवर्नर थे यूपी, केरला के और मैसूर के। वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं, एक्टिंग प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। डेथ ऑफ जाकिर हुसैन जी, जो उनकी प्रेसिडेंटशिप के बाद में जब इनकी डेथ हो गई थी, तो ये एक्टिंग प्रेसिडेंट भी बने थे। इन्होंने रिजाइन कर दिया था एंड कंटेस्ट किया था प्रेसिडेंशियल इलेक्शन एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। इनको सपोर्ट मिला था इंदिरा गांधी का इलेक्शन में, जब प्रेसिडेंट के लिए ये खड़े हुए थे। अब प्रेसिडेंशियल इलेक्शन 1969 का, तो फैक्शनल राइवलरी हो गई थी, मतलब सिंडिकेट के बीच में और इंदिरा गांधी के बीच में नहीं बन रही थी, क्योंकि इंदिरा गांधी अपने मन से चल रही थी, है ना? तो ये शुरू हो गई थी 1969 में, सामने भी आ गई थी। तो प्रेसिडेंट जाकिर हुसैन की डेथ के बाद में जो पोस्ट थी प्रेसिडेंट की, वो खाली हो गई थी, ठीक है? डिस्पाइट गांधी जी, सॉरी, इंदिरा गांधी रिजर्वेशन, तो मतलब इंदिरा गांधी इसके सपोर्ट में नहीं थी, फिर भी सिंडिकेट ने क्या किया, मैनेज किया और नॉमिनेट कर दिया जो इंदिरा गांधी के अपोनेंट जो थे, स्पीकर ऑफ लोकसभा जो रह चुके थे, संजीव रेड्डी। तो उनको ऑफिशियल कांग्रेस का कैंडिडेट बना दिया प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में। इंदिरा गांधी ने रिटेलिएट किया, मतलब इंदिरा गांधी ने जवाब दिया, और ये जो है इनकरेज किया वाइस प्रेसिडेंट जो बीबी गिरी थे, इनको बोला कि आप भी नॉमिनेशन फाइल कर दो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तहत, ठीक है? तो इन्होंने अनाउंस कर दिया, कई सारे बिग एंड पॉपुलर पॉलिसी मेजर्स लेके आए, जैसे कि नेशनलाइजेशन कर दिया, 14 जो लीडिंग बैंक थे प्राइवेट बैंक्स, उनका नेशनलाइजेशन कर दिया। ओके, मतलब कि उनको जो है वो गवर्नमेंट के अंदर आ गए थे, गवर्नमेंट के बैंक बन गए थे, जैसे एसबीआई था ना, तो एसबीआई को भी नेशनलाइज किया गया था। अबॉलिश कर दिया था इन्होंने प्रीवी पर्स, ठीक है? स्पेशल प्रिविलेज दिया जाता था फॉर्मर प्रिंसेस को, जो राजा महाराजा थे, उनके डिसेंडेंट थे, तो उनको दिया जाता था, पेंशन वगैरह दी जाती थी, तो ये सब खत्म कर दिया था इन्होंने। मोरारी जी देसाई जो थे उस टाइम पर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे, एंड फाइनेंस मिनिस्टर भी थे। ओके, तो यहाँ पर देखो ये प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट चल रहा है, ठीक है? तो ऑन बोथ दोनों जो अब इश्यूज हमने देखे, तो सीरियस डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं, ठीक है? प्राइम मिनिस्टर के बीच में, जिसकी वजह से जो देसाई जो है गवर्नमेंट को छोड़ देते हैं, मतलब कि इंदिरा गांधी और जो मोरारजी जी देसाई थे, तो देसाई जो है गवर्नमेंट को छोड़ देते हैं। कांग्रेस जो है इसमें ना डिफरेंसेस देखने को मिले पास्ट में भी। ओके, बट इस टाइम पे ना पार्टीज जो है, मतलब इस टाइम जो है कुछ ज्यादा ही हो गया था।
मतलब कि अब इंदिरा गांधी के खिलाफ ही होते जा रहे थे ये लोग, ठीक है? और इस चीज़ को ख़त्म करना चाहते थे ये लोग। ओके, जब तक जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के टाइम पर जो भी चीज़ें चली, तो मतलब कि इंदिरा गांधी ने अपना कैंडिडेट लेकर के आ गए, सिंडिकेट अपना कैंडिडेट लेकर के आ गई, पर जो इंदिरा गांधी का कैंडिडेट जीत गया, है ना? तो इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा था। फिर कांग्रेस प्रेसिडेंट जो थे एस निजलिंगप्पा, जो कि इन्होंने इश्यू किया व्हिप। व्हिप मतलब कि सभी लोगों को बुला रहे हैं कि आ जाओ, ठीक है? ऑर्डर इश्यू किया है कि सारे के सारे जो कांग्रेस एमपीज़ और एमएलएज़ हैं ना, उनको बोला कि फेवर में वोट करो संजीवा रेड्डी के। ठीक है, संजीवा रेड्डी के फेवर में वोट करो, क्योंकि ये ऑफिशियल कैंडिडेट हैं, पार्टी ने इनको चुना है, इसलिए इनके सपोर्ट में वोट करो। जो सपोर्टर्स थे इंदिरा गांधी के, इन्होंने क्या किया, स्पेशल मीटिंग बुलाई एआईसीसी, ठीक है? तो इस जो फैक्शन को क्या बोला गया, रिक्वेशनिस्ट बोला गया, ठीक है? तो इन्होंने मतलब इंदिरा गांधी के जो सपोर्टर्स थे, उन्होंने बोला था कि स्पेशल मीटिंग बुलाओ, पर नहीं बुलाई गई, जो ये एआईसीसी थे उसकी, ठीक है? तो ये मीटिंग नहीं बुला पाई। अब ना 2 कैंडिडेट थे, एक पार्टी का कैंडिडेट था और वीवी गिरी जो थे, वो इंदिरा गांधी के कैंडिडेट थे, ठीक है? इलेक्शन के लिए प्रेसिडेंट के। तो ये लोग अब आज़मा रहे थे किसमें कितना है दम, है ना? तो क्या हुआ, पहले ना सपोर्ट धीरे-धीरे कर रही थी ये छुप-छुप के बीवी गिरी को सपोर्ट, फिर बाद में जो है इन्होंने क्या बोला कि अपने मन से, अपनी आत्मा से आप वोट डालो, किसको डालना है आपको, ठीक है? एमपी एमएलएज़ को बोल दिया कि आपको जिसको वोट डालना है डालो, आप फ्री हो, ठीक है? जिसको भी वोट डालना हो, 2 कैंडिडेट थे, ठीक है? संजीवा रेड्डी एंड बीवी गिरी। तो इलेक्शन जो अल्टीमेटली रिजल्ट हुआ कि जीत गए, बीवी गिरी जीत गए थे, तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो थे ये जीत गए थे। डिफीट कर दिया था इन्होंने संजीवा रेड्डी को, जो कि ऑफिशियल कांग्रेस कैंडिडेट थे। ठीक है, मतलब सपोर्ट में जो है वीवी गिरी के वोट गया था। इनडायरेक्टली बोले तो इंदिरा गांधी के सपोर्ट में चले गए थे। तो ऑफिशियल कांग्रेस का जो कैंडिडेट हार गया, ठीक है, तो इससे क्या हुआ, स्प्लिट हो गया पार्टी में। तो कांग्रेस प्रेसिडेंट जो थे एक्सपेल्ड द प्राइम मिनिस्टर फ्रॉम द पार्टी। मतलब अब देखो, कांग्रेस की अब इन्होंने क्या किया, इंदिरा गांधी को पार्टी से ही निकाल दिया। शी क्लेम्ड, उनको बोला गया, तो इंदिरा गांधी को पार्टी से निकाल दिया, तो इंदिरा गांधी ने बोला कि जो मेरे सपोर्टर है ना, मेरा ग्रुप है, वो रियल कांग्रेस है, ठीक है? तो बाय नवंबर 1969 में कांग्रेस ग्रुप जो था सिंडिकेट, मतलब कि जो जिस ग्रुप को सिंडिकेट चला रहे थे, जिस कांग्रेस ग्रुप को, तो उसको क्या बोला गया, कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन बोला गया। और जो ग्रुप को इंदिरा गांधी लीड कर रही थी, जिसको इंदिरा गांधी चला रही थी, उसको रिक्वेशनिस्ट कहा गया, ठीक है? 2 ग्रुप बन गए थे। तो ये जो 2 पार्टीज थी, इनको क्या बोला गया, ओल्ड कांग्रेस और न्यू कांग्रेस बोला गया, ठीक है? तो इंदिरा गांधी जो है, तो इन्होंने जो 2 डिवीज़न हुआ था ना, उसको आइडियोलॉजिकल डिवाइड बोला कि आपकी जो सोचना है, जो आपकी मानते हो जिस चीज़ों को, उसके बेसिस पे। जैसे सोशलिस्ट बोल दिया, कंज़र्वेटिव। कंज़र्वेटिव वो होते हैं जो कि चेंज बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते। वो बोलते हैं जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो। सोशलिस्ट वाले जो कि इक्वालिटी के लिए काम करते हैं, पुअर पीपल के लिए काम करते हैं। तो प्रो पुअर एंड प्रो रिच में डिवाइड हो गए थे ये दोनों। ठीक है, तो कांग्रेस में डिवीज़न देखने को मिला। अब एवोल्यूशन ऑफ प्रीवी पर्स। प्रीवी पर्स के बारे में बढ़ते हैं हम। तो चैप्टर फर्स्ट में हमने पढ़ा था किस तरीके से इंटीग्रेशन किया गया प्रिंसली स्टेट्स के साथ में, है ना? कि प्रिंसली स्टेट्स को विलय किया गया, भारत में मिलाया गया, उनसे जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ पोसेशन साइन करवाया गया था। ये इंटीग्रेशन जो था, इनको एक अश्योरेंस दिया था, इनको एक ना एक जो आप कह सकते हो कि एक प्रॉमिस तरीके से किया गया था। आफ्टर डिसोल्यूशन ऑफ प्रिंसली स्टेट जो है, रूलर्स और उनकी फैमिली को, है ना, उनको कुछ जो है प्राइवेट प्रॉपर्टी रख सकते हैं वो, और उनको ग्रांट भी दिया जाएगा, ठीक है? हेरिडिटरी, मतलब इनके बच्चे के बच्चों को भी मिलेगा ग्रांट। ओके, गवर्नमेंट देगी, इनको अलाउंसेस देगी। ओके, और इनको जो है, और ये किस हिसाब से मिलेगा, मतलब जो भी पैसा, जो भी बेनिफिट दिए जाएँगे वो रूलर जो था प्रिंसली स्टेट का, उसके बच्चे के बच्चों को भी, ठीक है? तो वो किस बेसिस पे दिया जाएगा, जितना बड़ा स्टेट होगा, ठीक है? जो मतलब कि जो प्रिंसली स्टेट जितना बड़ा था, जितनी उसकी क्षमता थी, ये सब चीज़ों को देख कर के उस हिसाब से उसको दिया जाएगा, ठीक है? तो इसी को प्रीवी पर्स कहा गया था। तो ये ना, तो जिस टाइम पर ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही थी ना प्रिंसली स्टेट को, तो उस टाइम पर लोग जो है अपना इसका अगेंस्ट बोल नहीं रहे थे, क्योंकि उस टाइम पर ज़रूरी क्या था, अपने देश की एकता ज़रूरी थी, है ना? तो इन प्रिंसली स्टेट्स को मिला कर के लेकर के चलना, तो थोड़े टाइम के लिए इनको लालच दिया गया था कि आ जाओ, है ना? तो तो ये जो इनको बेनिफिट दिए गए थे, ये जो है प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी और सोशल इकोनॉमिक जस्टिस जो है हमारे संविधान में जो बोला गया है, उसके साथ-साथ मेल नहीं खाती थी ये चीज़ें, है ना? कि कुछ राजा महाराजाओं को आप इतना सपोर्ट क्यों प्रोवाइड कर रहे हो, है ना? तो ये जो है मेल नहीं खाते थे। नेहरू जी ने जो है डिससैटिस्फैक्शन भी इसमें डिक्लेयर, मतलब दिखाया था कि बार-बार, ठीक है, कि ये ठीक नहीं है ना? तो 1967 के इलेक्शन में इंदिरा गांधी ने सपोर्ट किया था कि जो डिमांड थी ना गवर्नमेंट की कि अबॉलिश कर देंगे प्रीवी पर्स।
मतलब कि इंदिरा गांधी ने बोला था कि इसको तो हम खत्म कर देंगे, पर मोरारजी जी देसाई थे ना इनके अगेंस्ट में थे, ठीक है, इन दोनों का कंपटीशन चल रहा था। तो इन्होंने बोला था ये ठीक नहीं है ना? जो है आप क्या कर रहे हो, भरोसा तोड़ रहे हो प्रिंसेस का। बताओ इतने सालों तक एक तो रोल किया, सारे लोगों को दबा के रखा, और ऊपर से आज़ादी के बाद भी इतने सालों तक इनको सब कुछ मिल रहा है, ये राजा-महाराजाओं के जो बच्चों के बच्चों को भी, है ना? तो भई ये तो हटाना चाहिए ना, फ्री में फालतू में बर्बादी कर रहे हो आप। तो गवर्नमेंट ने जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाया संविधान में, इसके लिए संशोधन का सॉरी चेंज करना पड़ा था 1970 में, ठीक है? तो इसको ये जो है पास नहीं हो पाया था राज्यसभा में, ठीक है? तो मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन को, संविधान को जब आप अमेंड करते हो ना आर्टिकल 368 के तहत, तो दोनों राज्यसभा और लोकसभा से दोनों से पास होना चाहिए वो संविधान का जो संशोधन है, ठीक है? कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो बिल है, दोनों से आप पास होगा, फिर प्रेसिडेंट उस पे साइन करेंगे, फिर वो बनता है एक्ट, ठीक है? तभी चेंज होता है संविधान में। तो ये राज्यसभा से पास नहीं हुआ, तो ये नहीं हो पाया चेंज, है ना? तो इसकी वजह से क्या हुआ, इन्होंने ऑर्डिनेंस लेके आ गए। जब एक राज्यसभा या फिर लोकसभा जो है कोई आप संविधान को जो है चेंज नहीं कर सकते ऑर्डिनेंस के थ्रू। ऑर्डिनेंस जो है प्रेसिडेंट लाते हैं और गवर्नर लाते हैं। प्रेसिडेंट आर्टिकल 123 के तहत लाते हैं और गवर्नर 213 के तहत लाते हैं। ठीक है? तो 2 आर्टिकल्स हैं और इनके हिसाब से ऑर्डिनेंस तब लाया जाता है जब भी लोग जैसे कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो है, अभी जो है उनकी छुट्टियाँ चल रही हैं, तो वो काम-काज में नहीं आ रहे हैं ना। तो अगर उस टाइम पर कानून लाना है तो गवर्नर ऑर्डिनेंस लेकर के आते हैं। अगर राज्यसभा या लोकसभा में से कोई भी हाउस जो है अभी अभी कामकाज में नहीं है, ठीक है? उनका जो है छुट्टी चल रही है, ठीक है? तो उस टाइम पर प्रेसिडेंट लेकर के आते हैं। पर संविधान में चेंज करने के लिए आप ऑर्डिनेंस नहीं ला सकते, ठीक है? तो ऑर्डिनेंस लाए गए, ये लेकर के आए थे, तो इसको ना सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया था क्योंकि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल था। इंदिरा गांधी जो थी इन्होंने एक मेजर इश्यू बनाया इसको, प्रीवी पर्स को 1971 के इलेक्शन में, और इनको खूब सपोर्ट मिला इससे। ठीक है? तो इनकी जीत हुई 1971 के इलेक्शन में, तो कॉन्स्टिट्यूशन को इनने अमेंड किया और इसको हटा दिया फिर प्रीवी पर्स को। ओके? तो अभी देखते हैं हम यहाँ से 1971 का इलेक्शन, और फिर से रिस्टोरेशन हुआ कांग्रेस का क्योंकि बांग्लादेश क्रिएट हुआ था, है ना? और कौन हारा था? पाकिस्तान हारा था, ठीक है? वॉर में। तो कांग्रेस का स्प्लिट हो गया था, ठीक है? तो इंदिरा गांधी की जो एडमिनिस्ट्रेशन था ना, यहाँ पर भी गवर्नमेंट लिखा हुआ, तो इनकी गवर्नमेंट जितनी माइनॉरिटी में थी, ठीक है? इनको सपोर्ट कम हो गया था क्योंकि इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी थी, वही लोग इनको सपोर्ट नहीं कर रहे थे, है ना? तो गवर्नमेंट जो है इनकी कंटिन्यू थी, ऑफिस में थे ये, ठीक है? मतलब पावर में थे ये, पर ना दूसरी पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्ट था इसलिए पावर में थे। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया और डीएमके का इनको सपोर्ट था। मतलब कोएलिशन ही समझो, है ना? थोड़ा बहुत सपोर्ट दूसरी पार्टीज़ का था इसलिए ये ऑफिस में बनी हुई थी। तो इस टाइम पर ना गवर्नमेंट ने ना क्या किया कि अपने जो भी सोशलिस्ट जो इनके वादे वगैरह थे वो चीज़ें लोग फॉलो कर रहे थे, ठीक है? मतलब इम्प्लीमेंट कर रहे थे। इंदिरा गांधी जो थी कैंपेन कर रही थी, इम्प्लीमेंट कर रही थी किस चीज़ को? लैंड रिफॉर्म को। जो ज़मींदारी की वज़ह से ना बड़े-बड़े ज़मींदार हुआ करते थे, उनके पास में खूब सारी ज़मीनें हुआ करती थी, ठीक है? तो उसी जो इसको कम करने के लिए लैंड रिफॉर्म लॉज़ लाई गई थी और एक सीलिंग लगा दी गई थी, मतलब एक पर्टिकुलर एक लेजिस्लेशन के थ्रू, लॉ के थ्रू एक कानून बना दिया था, इससे ज़्यादा ज़मीन नहीं रख सकता कोई, हाँ? तो लैंड सीलिंग लेजिस्लेशन भी लाए थे, ये कानून बनाया था, ठीक है? तो ये अपनी ना डिपेंडेंस खत्म करना चाहते थे, किसके ऊपर? पॉलिटिकल पार्टीज़, मतलब कि इंदिरा गांधी को सपोर्ट किसका चाहिए? एस सीपीआई, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया और डीएम की जो सपोर्ट था इनको, ठीक है? तो ये अपनी डिपेंडेंस इनके ऊपर खत्म करना चाहती थी। ये चाहती थी कि इनकी मेजॉरिटी हो। तो इन्होंने क्या डिसीजन लिया? इन्होंने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिसीजन लिया, क्या कि डिसॉल्व कर दो लोकसभा को। राज्यसभा एक परमानेंट हाउस है, ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होता है। ठीक है? हर 2 साल में इसके 1/3 मेंबर्स जो है खत्म होते हैं, सॉरी, जो रिटायर होते हैं, ठीक है? और हर मेंबर का टर्म होता है 6 ईयर। तो राज्यसभा एक परमानेंट हाउस है, पर लोकसभा परमानेंट हाउस नहीं है, इसको डिसॉल्व भी किया जा सकता है, ठीक है? तो लोकसभा को डिसॉल्व कर दिया दिसंबर 1970s में। प्राइम मिनिस्टर की रिकमेंडेशन से प्रेसिडेंट जो होते हैं डिसॉल्व कर देते हैं लोकसभा को। तो इनका एक बोल्ड मूव था, ठीक है? फिर 5th जनरल इलेक्शन हुआ लोकसभा का 1971 फरवरी में। तो इलेक्शन में ना अ तो कांग्रेस आर जो कि रिविजनिस्ट थे ना, इंदिरा गांधी की, ठीक है? और ये वाली जो है पुराने वाले जो लीडर्स थे, ठीक है? तो इनके अगेंस्ट सब लोग आ गए थे। ओके, तो
तो सब लोग ये मान रहे थे कि जो रियल कांग्रेस की स्ट्रेंथ है वो कमांड किसके पास में है? कांग्रेस ओ के पास में है, ठीक है? तो मैटर जो है और ज़्यादा खराब हो गया था जब इंदिरा गांधी के अगेंस्ट में जो है सारे के सारे जो मेजर नॉन कम्युनिस्ट, नॉन कांग्रेस अपोजिशन पार्टीज जो है सभी लोगों ने एक गठबंधन बना लिया था। इसको ग्रैंड अलायंस बोला गया था। मतलब एक लेडी को हटाने के लिए जो प्राइम मिनिस्टर है तो इतना बड़ा जो है अलायंस बन गया था। इन्हीं के खुद के पार्टी के लोग भी इनको हटाना चाहते थे। तो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी, भारतीय जनसंघ, स्वतंत्र पार्टी, भारतीय क्रांति दल, ठीक है, ये लोग सब साथ में आ गए थे, अम्ब्रेला बन गया था। और रूलिंग पार्टी की जो अलायंस थी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की, मतलब जो रूलिंग पार्टी थी ना उसके साथ में सिर्फ सीपीआई थी और बाकी सब जो है अगेंस्ट में आ गए थे इनके। येट द न्यू कांग्रेस जो थी वो मतलब कि जो न्यू कांग्रेस थी उसके पास में एक गोल था, ठीक है? मतलब कि इनके पास में एक एजेंडा था, पॉजिटिव स्लोगन था, जो कि जो ग्रैंड अलायंस थी उनके पास में नहीं था, ठीक है? तो ग्रैंड अलायंस के पास में कोई कोहेरेंट एक साथ जो है पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं था। इंदिरा गांधी के पास में एजेंडा था कि उनको जनता के सामने क्या रखना है, क्या बोलना है, ठीक है? तो अपोजिशन अलायंस जो थी उनके पास में सिर्फ एक कॉमन प्रोग्राम था, इंदिरा हटाओ रिमूव इंदिरा, ठीक है? तो इसके अगेंस्ट अगर बात करें तो उन्होंने सामने क्या रखा? इंदिरा गांधी ने जो है सामने प्रोग्राम रखा जनता को आप बताओगे तो ना आपको क्या करोगे इलेक्शन जीतोगे तो, है ना? तो इन्होंने स्लोगन लेकर के चली थी गरीबी हटाओ रिमूव पॉवर्टी। इन्होंने फोकस किया था पब्लिक सेक्टर की ग्रोथ पर, ठीक है? जो पब्लिक सेक्टर है ना जनता सॉरी जो गवर्नमेंट के कंट्रोल में जो कंपनीज होती हैं गवर्नमेंट के कंट्रोल के सेक्टर्स होते हैं वो सारे, इन्होंने लैंड सीलिंग लगा दी थी, ठीक है? जो भी जमीन है आप कितनी रख सकते हो उसको लिमिट कर दिया था। अर्बन प्रॉपर्टी के ऊपर भी लिमिट लगा दी थी कि इससे ज्यादा नहीं रख सकते। ये जो है जो इनकम एंड अपॉर्चुनिटी जो है ना मतलब कि जो जो भेदभाव होता है और जैसे कि एक जो पर्सन जो है अमीर-अमीर और होता जा रहा है और गरीब-गरीब ही होता जा रहा है। तो ये जो डिस्पैरिटी थी ना इसको भी खत्म करना था, ठीक है? तो इस पे फोकस किया। इन्होंने जो है प्रिंसली प्रिविलेजेस थे, प्रिवी पर्स ना अभी आपको पढ़ाया था, तो वो भी खत्म करना, तो ये भी इनने एजेंडा रखा था। गरीबी हटाओ की वजह से इंदिरा गांधी जो है अच्छा खासा सपोर्ट मिला था इनको डिसएडवांटेज और स्पेशली जो जिनके पास में ज़मीन नहीं थी ना, जो लैंडलेस लेबरर्स थे, दलित्स थे, आदिवासी थी, माइनॉरिटीज़, वुमेन, अनएम्प्लॉयड जो यूथ थे जिनके पास में काम-काज नहीं था, रोज़गार नहीं था, तो उन सबका खूब सपोर्ट मिला था इनको। एक वल्नरेबल सेक्शंस का सपोर्ट मिल रहा था इनको। स्लोगन जो था गरीबी हटाओ का एंड प्रोग्राम जो थे ये पार्ट थे इंदिरा गांधी की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के, ठीक है? कि इंडिपेंडेंट नेशन बाय जो पॉलिटिकल अच्छा खासा सपोर्ट भी मिला था इनको, ठीक है? तो इनका जो एजेंडा था वो बहुत स्ट्रांग था उस टाइम पर। आउटकम एंड आफ्टर तो रिजल्ट क्या हुआ इनका, इन्होंने अच्छी खासी बातें की। तो रिजल्ट ये हुआ कि 1971 के इलेक्शन में इनको जो है अच्छा खासा इनका होल्ड रहा इलेक्शन में। इनका ना जो कांग्रेस जो थी आर जो इंदिरा गांधी की थी आर है ना, और सीपीआई जो इनको सपोर्ट था कांग्रेस जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का, तो इनको ज्यादा सीट्स मिली देन द कांग्रेस जो कि 4 जनरल इलेक्शन से जीतती आ रही थी उससे ज्यादा सीट जो है इनको अब मिली है ना, मतलब इनसे ज़्यादा सीट्स मिली इनको, आर को जीत गई है इंदिरा गांधी वाले। तो कंबाइन अगर बात करें 375 सीट जो लोकसभा की थी, तो सिक्योर किए थे 48.4% वोट मिले थे इनको। इंदिरा गांधी की जो कांग्रेस आर थी इनको 352 वोट सीट मिली थी और 44% जो है इनको वोट मिले थे। अच्छा खासा सपोर्ट था जनता का इनको, ठीक है? तो कांग्रेस जो परफॉर्मेंस कांग्रेस ओ थी ना जो परफॉर्मेंस थी इनकी, तो इनकी पार्टी की जो है तो इनको जो है 1/4 वोट जो है इंदिरा गांधी के उससे भी कम मिले थे इनकी इनकी पार्टी को और सिर्फ 16 सीट मिले थे। मतलब जिस पार्टी में पुराने पुराने दिग्गज बैठे हुए हैं जो कांग्रेस पार्टी में जो अपने आप को बहुत ही बड़ा लीडर समझ रहे थे तो उनको जो है ज्यादा वोट भी नहीं मिली, ठीक है? और 16 सीट मिली। फिर उसके बाद में कांग्रेस पार्टी जो इंदिरा गांधी लेकर के चल रही थी, ठीक है? कांग्रेस आर जो थी उसने एस्टैब्लिश किया कि वो रियल कांग्रेस है। वो उन्होंने बोला कि हम रियल हैं, ठीक है? इनकी डोमिनेंट पोज़ीशन रही इंडियन पॉलिटिक्स में फिर। ग्रैंड अलायंस जो थी अपोज़िशन तो इनका ग्रैंड फेलियर बन गया था और इनकी कंबाइंड टैली सिर्फ़ 60 से भी कम सीट मिली थी इनको, ठीक है? तो ओवरऑल ये जीत गई थी। ओके, तो यहाँ पर देखो इंदिरा गांधी ही है ना? फिर उसके बाद में
1971 के इलेक्शन के बाद में मेजर पॉलिटिकल एंड मिलिट्री क्राइसिस देखने को मिला ईस्ट पाकिस्तान। बांग्लादेश में क्या हुआ था? आपको बताया था कि उर्दू इम्पोज़ कर दी गई थी बांग्ला लोगों के ऊपर, जो बांग्लादेश के लोग थे। थे वो मुस्लिम, पर उनकी लैंग्वेज तो बंगाली थी ना, वो बांग्ला लैंग्वेज बोला करते थे। तो उनके ऊपर जो थोपा जा रही थी हर चीज़, और जो वेस्ट पाकिस्तान था ना, वो इनको जो है कोई मिलिट्री जो सॉरी जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहा था, इनके ऊपर अत्याचार कर रहा था। मिलिट्री भेज दी थी, इनकी मिलिट्री खूब पीट रही थी, इनको मार रही थी लोगों को। तो 80 लाख रिफ्यूजी हमारे देश में एंटर हो गए थे। इसलिए जो स्टेप लेने पड़े थे बहुत ही स्ट्रॉन्ग, और जो है फिर वॉर हो गई थी इंडिया और पाकिस्तान की। तो चैप्टर 4 में हमने पढ़ा था 1971 के इलेक्शन जो है फॉलोड बाय द क्राइसिस, जो ईस्ट पाकिस्तान में जो सिचुएशन खराब हो रही थी, इंडो पाक वॉर हो गई थी, जिसकी वजह से बांग्लादेश जो है नया देश बन गया था। ठीक है, तो इस इवेंट से ना इंदिरा गांधी को बहुत पॉपुलैरिटी मिली थी, क्योंकि इन्होंने जो देश के लिए उस टाइम पर सही डिसीजन लिया था। ओके, तो अपोजिशन लीडर्स ने भी इनकी तारीफ की थी। ठीक है, इनकी पार्टी जो है स्टेट असेंबली इलेक्शन में भी जीत गई थी 1972 के। ओके, तो इनको अच्छा खासा देखा गया था, इनका जो लोगों को देखने का नज़रिया बदल गया था, जो इंदिरा गांधी को प्रोटेक्टर ऑफ द पुअर की जनता, जो गरीब लोगों का पुअर को प्रोटेक्ट कर रही है ये, और जो डिप्राइव्ड लोग हैं उनको, और एक नेशनलिस्ट लीडर भी है कि देश की कमान भी अच्छे से संभाल के रखी है इन्होंने। तो अपोजिशन जो थी, तो उनके लिए अपोजिशन उतनी मैटर नहीं कर रही थी, पार्टी के अंदर भी और आउटसाइड बाहर देखे तो अच्छा खासा पॉपुलर सपोर्ट हो गया था। तो 2 बार जीती उसकी नेशनल लेवल पे भी और स्टेट लेवल पे भी। तो डोमिनेंस रहा कांग्रेस का, फिर से रिस्टोर हो गया है ना। 1967 में क्या हुआ था, कोएलिशन इमर्ज हो गई थी। अब इनका 1971 में फिर से इनका जो है पावर आ गई थी और डोमिनेंस रहा कांग्रेस का। कांग्रेस फिर से पावरफुल हो गई थी सारे स्टेट्स में, तो पॉपुलर हो गए थे। ठीक है, जो सोशल सेक्शन था उसमें भी इनका अच्छा खासा डोमिनेंस देखने को मिल रहा था। विद इन द स्पैन ऑफ 4 ईयर, 4 साल के बाद जो इंदिरा गांधी जो है, जो इनके सामने जो भी चैलेंजेस थे उनको इन्होंने टैकल किया और लीडरशिप लेकर के चली, और फिर से इनने कांग्रेस की पोजीशन को रिस्टोर कर दिया था। ओके, यहाँ पर देखो इनका दिखाया गया है ना, कि ये अलग-अलग स्टेट्स में फिर से इनकी पावर आ गई है। अब रिस्टोरेशन, तो आप रिस्टोरेशन रिस्टोरेशन किसको कह रहे हो? क्या इसका मतलब ये है जो कांग्रेस सिस्टम दोबारा से रिवाइव हो गया, रिस्टोर हो गया? तो इंदिरा गांधी जो है उन्होंने रिवाइवल नहीं किया था ओल्ड कांग्रेस का, इन्होंने दोबारा से वो नई तरीके से पार्टी को बना दिया था। ठीक है, पार्टी की अच्छी खासी पोजीशन देखने को मिली थी, पॉपुलैरिटी देखने को मिली थी, बाद में उस तरीके से दोबारा से इन्होंने पॉपुलर कर दिया था। पर ये डिफरेंट काइंड की पार्टी निकल के आई थी, मतलब अलग चीजें थी इसमें। ओके, तो ये जो है पॉपुलैरिटी लीडर की बेसिस पे ही है, क्योंकि उनके स्टेप्स इतने बोल्ड थे, उस लीडर की पर्सनालिटी के इर्द-गिर्द घूमने लगी थी पार्टी। जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर था ना, वो वीक हो गया था इनका। आज के टाइम पर भी देखें तो कहा जाता है कि कांग्रेस को दोबारा से ठीक करने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो नेपोटिज़्म चल रहा है ना, उसको खत्म करो आप, भाई-भतीजावाद। ठीक है, प्रॉपर डेमोक्रेसी, इंटरनल डेमोक्रेसी की बात की जाती है पार्टीज़ में। अगर बीजेपी जीत रही है इलेक्शन, तो उनमें कुछ तो होगा, है ना? तो अपने इंटरनल स्ट्रक्चर को भी सही करना ज़रूरी है, कि एक लोएस्ट मेंबर जो है पॉलिटिकल पार्टी का, एक नीचे का कार्यकर्ता भी जो है टॉप पोज़ीशन पर पहुँच जाए। तो रिफॉर्म की बात की जाती है यहाँ पर, है ना? तो वैसे ही इन्होंने चेंज की थी कई सारी, पर लीडर की बेसिस पे ये घूमने लगी थी आस-पास, है ना? तो ये कांग्रेस पार्टी जो थी, इसमें ना अब इतने फैक्शंस नहीं थे। पहले के टाइम पर क्या था, अलग-अलग फैक्शंस एग्जिस्ट करते थे, लोगों के डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू थे, उस हिसाब से ये चीज़ों को लेकर के चलते थे, है ना? तो अकोमोडेट करते थे डाइवर्सिटी को भी। अब जो है डिफरेंट ओपिनियंस नहीं थे, इंटरेस्ट नहीं थे, अब एक ही दिशा में भाग रहे थे सब लोग, है ना? तो ज़रूर ये इलेक्शन तो जीत गए थे, पर इलेक्शन जो है डिपेंड किस पे कर रहा था, किसको टारगेट किया था ना, पुअर लोगों को, वुमेन को, दलित को, आदिवासी माइनॉरिटीज़, इनके बेसिस पे जो है ये इलेक्शन जीत गए थे। ओके, क्योंकि गरीबी हटाओ, जो चीज़ें जो है सोसाइटी में प्रॉब्लम थी, उनकी बेसिस पे ये जो है उसकी एजेंडा रख कर के जीत गए थे। तो इंदिरा गांधी ने रिस्टोर तो किया था कांग्रेस सिस्टम को, चेंज कर दिया था जो नेचर था कांग्रेस सिस्टम का उसको ही, ठीक है? तो डिस्पाइट इतनी पॉपुलर होने के बाद भी जो न्यू कांग्रेस थी, उनको जो है उतनी कैपेसिटी नहीं थी कि वो सारे टेंशन्स को ऑब्जर्व कर सके, और कॉन्फ्लिक्ट वगैरह है, तो कांग्रेस ने अच्छी खासी अपनी पोजीशन तो बना ली थी इंदिरा गांधी के टाइम पर। ठीक है, पर पॉलिटिकल अथॉरिटी भी देखने को मिली थी यहाँ पर। जो स्पेस था ना डेमोक्रेटिक एक्सप्रेशन का, कि लोग अपनी ओपिनियन बताते थे, पॉलिटिकल पार्टीज में फैक्शंस थे अलग अलग, ठीक है, लोगों का इंटरेस्ट रखते थे, तो वो सब खत्म हो गया था। जो जनता का जो एक्सप्रेशन, मतलब एस्पायरेशन थी ना, वो सारी चीजें, कि अलग अलग ग्रुप्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बातचीत सुनी जा रही है, लोगों की ओपिनियन सुने जा रहे हैं, तो वो सारी चीजें खत्म हो गई थी। ठीक है, पॉपुलर अनरेस्ट, लोगों का प्रोटेस्ट, ये सब जारी जारी था। ठीक है,
क्योंकि डेवलपमेंट अभी भी नहीं था उतना और इकोनॉमिक डिप्राइवेशन भी बढ़ता जा रहा था, इनइक्वालिटीज़ भी थी समाज में, तो उसकी वजह से जनता नाराज़ थी, ठीक है? तो ऐसा नहीं था कि सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हैं। हाँ, थोड़े टाइम के लिए जब अपना देश जीतता है ना, अच्छी-अच्छी चीज़ें देखने को मिलती है, तो बहुत खुशी होती है। अपन दूसरी चीज़ों को भूल जाते हैं इंटरनेशनल चीज़ों से रिलेटेड, है ना? जैसे कि बांग्लादेश से जो इमर्ज हुआ, पाकिस्तान से अपन जीत गए, है ना? तो वो सारी चीज़ों में अपन ज़्यादा फ़ोकस करने लगते हैं, पर बाद में अपन को रियलिटी भी समझ में आती है कि अपने देश की सिचुएशन उतनी ठीक नहीं है, इंटरनल फैक्टर के बारे में भी देखना पड़ता है फिर, है ना? तो थोड़े टाइम के लिए भूल जाते हैं लोग। पर गवर्नमेंट जो है वही पॉपुलिस्टिक मेजर आज भी फॉलो किए जाते हैं। लोगों का ध्यान भटकाने के लिए जो इंटरनेशनल मुद्दे पे भी फोकस कर दिया जाता है ना? तो अगले चैप्टर में भी आप पढ़ोगे कि किस तरीके से पॉलिटिकल क्राइसिस देखने को मिला, है ना? तो कॉन्स्टिट्यूशनल जो नेशनल इमरजेंसी लगा दी थी देश में इंदिरा गांधी ने, ठीक है? और फिर उसके बाद में जो है बहुत सारी चीज़ें संविधान में चेंज कर दी थी, ठीक है? तो जो खतरा हो गया था कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी को कंट्री में, उसके बाद में जो है चीज़ें सुधर गई थी पर 1975 से लेकर के 77 तक हमारे देश में नेशनल इमरजेंसी लगाई गई थी जिसमें बहुत सारे बदलाव किए गए थे संविधान में। ओके? तो यहाँ पर जो एक मूवी के बारे में बताया हुआ है जंजीर, ठीक है? तो वही एंग्री यंग मैन, तो ये सारी चीज़ें, तो ये एग्ज़ाम्पल दिया हुआ है, ठीक है? पर चैप्टर तो हो गया कंप्लीट, तो कांग्रेस सिस्टम के बारे में हमने कई सारी चीज़ें पढ़ी इस चैप्टर में। अब हम आगे का पढ़ेंगे, ठीक है? नेक्स्ट चैप्टर में। तो आपको लेक्चर कैसा लगा आप लाइक करके बता सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर सकते हो। थैंक यू।